रेगिस्तान की गर्मी में एक तोता अपने 2 बच्चों के साथ प्यास से परेशान था। पानी कहीं नहीं था तो तोता ने सोचा खुद ही कुछ करना पड़ेगा। तोता और बच्चे हाथ से फावड़ा लेकर रेत खोदने लगे। धूप तेज थी पर वो रुके नहीं। कुछ देर बाद गड्ढे से पानी निकलना शुरू हो गया। उन्होंने गड्ढा बड़ा किया और वो छोटा तालाब बन गया। बच्चे खुशी से पानी में कूद पड़े और आसपास के जानवर भी मजा लेने आ गए। और आखिर में ये तोता इतनी मेहनत करता है लेकिन इसको कोई लाइक नहीं करता।